हुए हैं जी जैसे ये कब से हुए इतने टेढ़े घोड़े ये तो कई साल हो गए। कई साल हो गए तो इनसे चला फिरा नहीं जाता, बहुत परेशानी होती है तुम्हें, है ना? काफी दर्द होता है। अब जैसे देखना ऐसे दर्द है इसमें, ये है, और ये नेक्स्ट देखना ये तो इतना ऊंचा है। अब इसमें देखना ये, इसमें दर्द जाते हैं, इसमें जाते हैं, इसमें जाते हैं दर्द तुम्हारे, है ना? इसमें दर्द होता है। अच्छा ऐसे करने में देखना दर्द कहाँ जा रहा है, ऐसे करने में ऐसे ये कहाँ पे जा रहा है तुम्हारा दर्द? अंदर जा रहा है। अच्छा और ये रखो, ऐसे कोशिश करो जैसे भी रखो, ये इतनी ऊंचा रह रहा है, नीचे कटने की कोशिश करो। ये जामुन में बहुत दर्द है, ये है ना? ये बहुत दर्द है। अच्छा ये बता पूरे शरीर में भी दर्द है आपके? पूरे शरीर में दर्द होता है। हाथ पैर कहीं सुन्न हो जाती? अच्छा सुन्न हो जाती है हाथ पैर में, ऑपरेशन हुआ जब से। अच्छा आप बेचिंता रहे, और ये निशान से जो आ गए ये कब से आए तुम्हारे? ये बहुत दिन से है। ये बहुत दिन से तुम्हारे निशान से आप सही हो जाएंगे। देखिए इनके पैर इतने ऊंचे हुए हैं, इतने ऊंचे पैर हुए हैं, तो इन पर चला फिरा नहीं जाता।